हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे। और सेहत की बात डॉक्टर साजिद के साथ आज हम बात करेंगे एक नए टॉपिक पर। और आज का टॉपिक जो है हमारा बहुत ही अहम है। आज हम बात करेंगे छोटे बच्चों में जो नाक बंद हो जाती है उसके बारे में। क्योंकि मौसम जो है इस टाइम काफ़ी सर्दी का मौसम आ गया है और जैसे ही सीजन चेंज होता है तो बच्चों में ये कॉमन प्रॉब्लम होती है। ज़्यादातर छोटे बच्चों में इसकी शिकायत देखी जाती है। तो आजकल जो ओपीडी में भी पेरेंट्स आकर शिकायत कर रहे हैं कि डॉक्टर साहब ये हमारे बच्चे को ज़्यादा शिकायत क्यों हो रही है। क्योंकि सीजन चेंज होने पर जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी जो नाक होती है वो ब्लॉक हो जाती है, जिसकी वजह से उन्हें सांस लेने में दिक्कत होती है। और उसके साथ साथ ही बहुत ज़्यादा उन्हें डिस्ट्रेस यानी कि सांस लेने में तकलीफ सी होने लगती है, जिसकी वजह क्योंकि छोटा बच्चा जो होता है और छोटे बच्चे की जो नाक होती है वो बहुत छोटी होती है, उसका जो रास्ता होता है वो बहुत छोटा होता है, जिसकी वजह से यानी कि अगर हम रूम में टेम्परेचर है या ह्यूमिडिटी की वजह से या हम हीटर चला रहे हैं उसकी वजह से या फिर सर्दी गर्मी जैसा मौसम हो रहा है उसकी वजह से, तो छोटे बच्चों में ये जल्दी से एकदम शिकायत हो जाती है और उनकी नाक जो है बंद हो जाती है। तो पेरेंट्स जो है उसकी वजह से ज़्यादा घबरा जाते हैं। उसमें हमें क्या करना होता है कि अगर बच्चा 3 महीने तक 3 महीने से छोटा बच्चा जो होता है उसे ये पता नहीं होता है अगर मुझे नाक से नहीं आ रही है तो मुंह से सांस ले लूं। अगर बड़ा जैसे कि बड़े बच्चे होते हैं, 1 साल से बड़ा बच्चा हो गया या कोई और हो गया, तो उसे इतना वो रहता है कि अगर उसे नाक अगर उसकी बंद होती है तो वो मुंह से सांस लेता है, मुंह से सांस ले लेता है। तो छोटे बच्चों को इतनी सलाहियत नहीं होती है कि अगर उनकी नाक बंद है तो वो मुंह से सांस ले लें। तो वो उसी वजह से होता क्या है कि कुछ मदर्स जो है ऐसी कंडीशन में बच्चों को फीड करा देती हैं। यानी कि फीड जब करा देती हैं तो जब बच्चा फीड करा देता है और नाक बंद है तो बच्चा उल्टी कर देता है, यानी कि और बच्चा उल्टी भी कर देता है, बच्चा एस्पिरेट भी हो सकता है, बच्चा आईसीयू तक भी पहुंच सकता है और भी बहुत सारी, क्योंकि वो उल्टी जो होती है फेफड़ों तक पहुंच सकती है। तो ये बहुत सारी जो है इसमें दिक्कतें आपको आ सकती हैं। लेकिन आपको जो है ज़्यादा इसमें घबराना नहीं है, इसमें ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके बच्चे की नाक बंद है तो आपको जो है उस टाइम पे बच्चे को, अगर छोटा है 3 महीने से छोटा है या 6 महीने से बच्चा छोटा है, तो उसको फीड नहीं करानी है। बच्चे को फीड एकदम नहीं करानी है। पहले एक ड्रॉप आती है, उसको बोलते हैं नेजल सलाइन ड्रॉप। कॉमन ड्रॉप होती है, वो आसानी से मिल भी जाती है और उसमें कुछ नहीं होता। अगर आप कितनी बार भी उसको पिलाएं, नाक में अगर उसको आप डालेंगे तो उससे जो है नाक आसानी से इजीली खुल जाती है। नेजल सलाइन ड्रॉप आती है, आप पहले एक नाक में डालिए, फिर 1 मिनट बाद आप दूसरी नाक में डालिए। ऐसा नहीं करना कि पहले इसमें डाल दी फिर उसमें डाल दी। तो पहले एक नाक में डालना है आपको, फिर दूसरी नाक में डालना है। उससे जो है आपके बच्चे की नाक बहुत इजीली आसानी से खुल जाएगी। और अगर आपके बच्चे की नाक उससे भी नहीं खुल पा रही है, पहली बात तो 99% बच्चे की नाक आसानी से खुल जाती है। अगर बच्चे की नाक नहीं खुल रही है और बच्चे को और भी कोई दिक्कत हो रही है, डिस्ट्रेस हो रहा है, कोई और परेशानी हो रही है, बच्चों को वोमिटिंग आ रही है, तो अपने आप नज़दीकी डॉक्टर को दिखाएं और उनसे सलाह लें।